व्यू पॉइंट पर अस पहुंचे हैं जिथे अस नाइट कैंपिंग करनी है। तो सारे दोस्त आ गए नसने। ठीक भाई, अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? ठीक हो? सही है? ठीक हो? ए फर्स्ट टाइम आए शबाब भाई, इसके बाद वकास भाई, फिजान भाई भी आ गया हमने। सारे दोस्तों कैसी लगी है जगह? सुनी माशाल्लाह जी, बहुत ही जबरदस्त लगी है जगह। करने से सारे दोस्त से बैठे, बड़ा ही खूबसूरत जहा सीन बनते हैं माशाल्लाह जी। जी तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करना सारे भैन भरा ठीक हो सो, खुश पाओ सो, अल्लाह ताला ने जो ईमान च सो। अल्लाह ने फजलो करम ने शुरू करने आज ना विलाग तसंद करने पे अपना फैमिली यूट्यूब चैनल इब्राहिम राफे। जी तो भैन भरा बिल्कुल जी थंबनेल ते इंट्रो तक असें पता चल ही गया सी अज नी वीडियो किस चीज़ रिलेटेड है। बिल्कुल जी असा ने कुछ मेहमान कुछ दोस्त आ रहे हैं असा कोल, उन्होंने नाइट कैंपिंग रखी है जंगल विच। अज नी जी रात है वो अस जंगल विच गुजारसा, उत्थे अस कुकिंग वगैरह भी करसा, उस तो बाद कैंप वगैरह ला गए उसी स्टे करसा। तो बाकी इस तो पहले अस व्लॉग अपलोड किया जिन्हें भैन भरावां तक उन्हें पता चल ही गया अस किहड़ी जगह जा रहे हैं। माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत जगह है, ठीक है, समानी वैली सब नालों खूबसूरत जगह है वो। तो बाकी जरा चलने अज व्लॉग स्टार्ट करने बाकी समान वगैरह जो कैंपिंग ने मुतलिक होना सारा रेडी कर छोड़ा। तो अपना जो सफ़र सटार्ट करने। तो बाकी जिन्हें भैन भरा बजुर्ग अस यूट्यूब चैनल पर नए आए उन्हें रिक्वेस्ट अस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बाकी चलने अज व्लॉग स्टार्ट करने। फाइनल जी अस तैयारियां फुल मुकम्मल हो गई हूँ अस जा रहे हैं। मैं तो कुछ दोस्त मेरे नाल अस पहले चलेंगे उत्थे जाके तैयारी वगैरह करांगे कैंपिंग नहीं, उस तो बाद फिर भाई जरा उन्होंने दोस्तों की लैगा आपसे। बाकी इस साइड तकने से सारे दोस्त आ गए। इस साइड शमस भाई अस्सलाम वालेकुम, नाम क्या है? ठीक है। इस साइड हाफिज साहब और इन्होंने कोई कजन। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? समान सारा जो लिया जी, ठीक है, दरिया कैंप शैम सारा समान। बाकी इस साइड सिलेंडरी, उस तो बाद खाने पीने सारा समान जो लिया इस साइड तकने सो बारबेक्यू वाला सिस्टम सारा। बाकी चल रहे अपना सफर स्टार्ट करने। शमस भाई बाइक ड्राइव कर सो या मैं दाना उसमें ड्राइव करो समान पीछे जी अपना जो सफर स्टार्ट करने। शमस भाई जो बाइक ड्राइव कर समान पीछे रखने। तो बाकी जल्दी जल्दी उत्थे व्यू पॉइंट पर पहुंचने। रास्ते देंगे कल वाली वीडियो जो वीडियो वगैरह बनाई सन तो वो लाजमी जो वाच करे उसमें पता चल जाएगा कितनी खूबसूरत जगह। बाकी चलने अज ना सफर स्टार्ट करने। फाइनली जी उस व्यू पॉइंट पर अस पहुंचे हैं जितना अस नाइट कैंपिंग करनी है। माशाल्लाह जगह चेक करने सो माशाल्लाह जी। बाकी जो है जी सूरज ऊपर ये भी गरूब होने ला। बाकी सैड समान अस सारा लै आए हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? ठीक हो? असने इस्तकबाल वास्ते पहले इतने खड़े सन, ठीक है। तो बाकी है दोस्त न नाल, बाकी है दरियां शरियां कैंप हो गए, उस तो अलावा जो खाने पीने समान में सारा ले आया। बाकी मुकम्मल तैयारियां मैं तो मेरे नाल जो दोस्त ने कर सन, बाकी भाई जरा उन्होंने दोस्तों नाल आ सन मेहमानों नाल। बाकी चले अपना सैटअप लाने हैं सारा तो ना उसे चेक कराने। फाइनली जी कैंप वगैरह इतना ला होने। इस साइड तक में तो छोटे दो कैंप आ गए, इस साइड बड़ा कैंप। बाकी दसे जाए थोड़े शमस भाई नज़दीक आओ। ये जो कैंप हैं ये छोटे ये थोड़े आसान होने लाने वास्ते। इसमें स्टिप्पा वगैरह बनती होने फटाफट लाओ 2 महीने अंदर लग जाना। जरा यह कैंप सी तकरीबन असा की आधे घंटे तो ज़्यादा हो गया। तो इस साइड तक में सूरज भी गरूब हो गया। क्लिप वगैरह नालों नाल तुम तकने दो। इस साइड नज़दीक आओ कि बड़ा कैंप है, ये थोड़ा लाना मुश्किल होना। इसमें अंदर तक में सब कम तो कम 15 तो 20 बंदे आराम ला जाने। एडा बड़ा कैंप है, एक रूम जितना ही कैंप है। तो बाकी इसकी सेट वगैरह कर छोड़ा अस ला छोड़ा, ठीक है। बड़ा मुश्किल सी, फर्स्ट टाइम सी, पहले कदे लाया नहीं, ठीक है, फर्स्ट टाइम ही मैं लाया। तो बाकी
इस साइड तक ने सो कुकिंग वगैरह काम जो वो जारी है, ठीक है। इस साइड बारबेक्यू में जो सेटअप आंदे सी वो तो मैं खुद कराँगा और मैं आपे लाँगा। बाकी इस साइड हाफिज़ साहब जी कढ़ाई बनाने इसने वो भी जो अग वगैरह उन्हें बाल छोड़ी है तो शुरू कर छोड़े। बाकी शमस भाई ठीक आ जाओ इस साइड तक ने सो इन्ना टमाटर वगैरह भी कट छोड़े तो प्याज शाज इन्ना बाह उड़िया साइड तक ने सो मुकम्मल जो सेटअप इतना है अब सब लगे प्याज शाज भुनने पे, ठीक है। अब तक बाली है जंगल में। बाकी सीन कुछ नहीं इस तरह ना कि बाकी तैयारियां तो मुकम्मल हो गई हैं, बस उन दोस्त आ रहे हैं, दोस्तों का इंतजार है, उन्होंने मिलना शिलांगे गपशप लाँगे अगर चल के दसांगे कि दोस्त असाने आ रहे जिन्होंने वास्ते इतना असा इतमाम किया है, ठीक है। इतना उन्हें मेहमान नवाजी करांगे। बाकी चलने अगला सीन से चेक कराने हैं। जीते बहन प्रो सारे दोस्त आ गए नसने इस साइड तक ने सो अतीक भाई अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? ठीक हो? सही है, ठीक है। कैसा रहा सफर? माशाल्लाह जी बेहतरीन रहा। अच्छा पीछे तो किदा मैं लाइट इधर सही लगनी है, सब लोग सही मिलने हैं पहले अतीक भाई का ख्याल अच्छा और कैसा रहा सफर? जबरदस्त गया चलो गुड हो गया। चलो हंसी मजाक नहीं, चलो जी मिलो सारे। अच्छा आओ जी बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह करा। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन सफर हुआ जबरदस्त भाई जी। असा उच्चर तक ना मिले नहीं जिसे तक पाई फजान आओ जी आओ बिस्मिल्लाह तोड़ नहीं मिलना इस बंदे से पहले पाई फजान मिलो जी मिलो बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह करा। इस बंदे तक को मैं गया मिलने से इस बंदे का एक मिनट मैं कहा भाई जी फैजान और शादी से बाद दुई बारी नाराज हो गए ना ना कौन आसन नाराज ना होंदे ने भरा मेरा आया बिस्मिल्लाह करा क्या हाल है नहीं ये गल दसो जितने मैं एक मिनट शब्द करो सुनो मैं अच्छा मिलो नेक्स्ट भाई यार भी आए अक्सर सही नहीं मिले ओ वीडियो चल करो मुलाकात करो भाई क्या हाल है अल्लाह ने ठीक हो कैसा रहा सफर अल्हम्दुलिल्लाह तो काफी दूर तो आए हो फर्स्ट टाइम आए न भाई असन कोल शबाब भाई उस बाद विकास भाई सुनो कैसा रहा अल्हम्दुलिल्लाह जी जबरदस्त है रोड कैसी लगा ये पूरे पाकिस्तानी रोड से आते हैं कैसी लगी ये माशाल्लाह जी बहुत जबरदस्त जगह है। अच्छा भाई और आगे रुस जाएंगे अस्सलाम वालेकुम तो सुनाओ ए फर्स्ट टाइम आए शबाब भाई उसके बाद विकास भाई फिजान भाई भी आगे आमने रहे अतीक भाई भी सारे दोस्तों कैसी लगी है जगह सुनी? माशाल्लाह जी बहुत ही जबरदस्त लगी है जगह। और सबसे पहले तो मुन्ना भाई इब्राहिम भाई ने बहुत ही ज्यादा शुक्रगुजार इन्हें माशाल्लाह बड़ा ही अच्छा माहौल बनाया। वैसे तो होटल च बंदा सारा कुछ करी सकना, घर भी करी सकना, ऐसी गल नहीं है, पर जी होनी ना आउटिंग उसका मजा यही होना कि बाहर जाते करो। बिल्कुल ये गल है। चंगे सो चंगे होटल च खादा, चंगे सो चंगे होटल च रहे, पर ये ला माहौल अज पहली दफा तकने भी पे और इसने रेसा भी बेसा भी खासा भी रात गुजारसा भी। बिल्कुल जी असने दोस्त पहले तो कौन सी दसिया बाकी हूँ असना फंक्शन जो नाइट कैंपिंग वाला स्टार्ट तो हो गया, कुकिंग वगैरह होनी भी है तो बाकी हूँ मजीद जो गपशप होनी उस शेयर करने हैं। बाकी जी इस साइड तक ने शमस भाई जरा ने लगे ने बारबेक्यू जरा बनाने पे टिक्का बोटी या बारबेक्यू जो भी है तो नाल हो गया हेल्प कराई है दसिया इन्हें कि किसा चीज़ बनाई ना। तो बाकी उस साइड अब सब कढ़ाई रेडी हो गई है। अच्छा सलाद बनाने ठीक है। इस साइड है जी कढ़ाई माशाल्लाह जी माशाल्लाह। इसने जी कोई तसला शसला दियो कोई कज्जो सुनो करूँ तके कुदा कोई और ही शहर ना बन जाए बिच। बाकी इस साइड तक ने सो जी माशाल्लाह माशाल्लाह जी कलर तक ने सो ना टिक्का बोटी ना माशाल्लाह जी। फाइनल जी इस साइड जरा खाना वगैरह तैयार हो गया, दस्तरखान वगैरह भी लग गया। इस साइड तक ने सो इस कैंप जरा सारा इंतजाम किया साइड तक ने सोची टिक्का बोटी उस बाद कढ़ाई ठीक है माशाल्लाह। नाले नाल खाई आओ जी छिको कम है कि बाकी जवान जड़े सारे रोटी खाने ते बाकी इस साइड जड़ा अस क्लोजिंग करने पे तकने सो अग भी जड़ियां बुझानियां फिर उस बाद लकड़ा आंदी ना तकने सो इतने सेंटर च अग बास उस तो बाद फिर अगला सीन चेक कराने। फाइनल जी खाना वगैरह खा चुके हैं बाकी माशाल्लाह चेक करने सो इस साइड अग वगैरह बाल छोड़िए लकड़ा वगैरह ला गए माशाल्लाह चेक करने सो सारे दोस्त सो बैठे बड़ा ही खूबसूरत जहा सीन बनते हैं माशाल्लाह जी। इसकी भाई क्या है ना बॉम फायर नाइट बॉम फायर इन्होंने जरा ने पहले आने तो पहले इन्हें आख्या कि बॉम फायर करसा
तो फिर अस लकड़ा इत्थे मुहैया कीतियां उन्होंने भाई होर उन्हें लकड़ा दित्तियां फिर तकने सो माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत सीन बन गया। तो इस साइड असने कैंप जेह्ड़े कैंप वगैरह भी लाए तकने सो 1 2 3 तो चौथा कैंप बाद ही लाया तीक भाई आंदा। बाकी साइड तकने सो बाकी इत्थे लाइटां वगैरह भी लाइयां तो बाकी यह सीन है जी इंजॉय कर रहे हैं। तो बाकी मजीद जी गप्पां छप्पड़ियां सुन शेयर करने हैं। फंक्शन जो जारी है तो इस साइड जो ना खाना शाना खाने तो बाद काफ़ी देर गपशप लाने तो बाद चाह इंतजाम ही असी दुद्ध वगैरह आते असी इस साइड तक सिलेंडर भी आती है। तो अतीक भाई जो ना अपने हथा चाह बनाने है साइड तक ने सो सिलेंडर वगैरह बाल छुड़ी है चाय शानी जो डेक्सिया वगैरह छुड़ी है ऊपर साइड शमस भाई नज़दीक तो आगा दसो इस साइड सारे भरा बैठे तकने सो अगे ने नज़दीक तो सारे दोस्तों के ठंड इतना महसूस होनी है कोई ना रात गुजारसा पता चलसी। तो बाकी सीन कुछ इस तरह ना कि चाय शाय पीने तो ना उसमें भी चेक कराने हैं। हाँ जी भाई जी भाई जी कैसा रहा ट्रिप? माशाल्लाह जी जबरदस्त हाले तक एंजॉय करने पे हो? फिलहाल तो एंजॉय करना पे माहौल ठीक है पता नहीं लगना पे किस फाइनल जी इस साइड अतीक भाई चाय जी है तैयार कर छोड़ी है माशाल्लाह जी कलर तो वाल दिसना पे हुन तक ने टेस्ट करके कि किया जाए ठीक भाई चेक करो किया जी कोई जी चीनी पत्ती ठीक है तत्ती या तो ना एक चुस्की लाओ ना अच्छा सड़ेगी ना अच्छा ठीक हो गया भाई जी सो चेक कीती है जी जी ठीक है लून पत्ती चाय बनाई ने जी अच्छा चीनी पत्ती ठीक है बिल्कुल जी अच्छा ठीक हो गया। तो बाकी इस साइड भाई भी टेस्ट करने माशाल्लाह जी। तो बाकी खतीब भाई ठीक है जी माशाल्लाह जबरदस्त है अच्छा ठीक हो गया। तो बाकी जी चाय वगैरह पीने आ तो नाल है सीन जड़ा ने असां भी इंजॉय करने आ तुम इंजॉय करो माशाल्लाह जबरदस्त जी। तो चाय वगैरह पीने तो बाद हूँ जड़ा ना फंक्शन तकने सो इस साइड अग वगैरह अज भी बननी भी है। बाकी सीन कुछ हूँ इस तरह इस साइड तकने सो कोई ड्राई फ्रूट या मूंगफली वगैरह ये चीज़ा आंदी सन इस साइड से नज़र आनी सन मूंगफली है उस बाद सलोनियाँ वगैरह इस साइड तकने सो। बाकी कोई सीन कुछ इस तरह ना कि हूँ मूंगफली वगैरह खासन ठीक है तो कोई सीन इंजॉय कर रहे हैं। तो बाकी जरा ना अज ना व्लॉग इत्थे एंड करने बाकी उम्मीद है अज ना व्लॉग पसंद आया असी नाइट कैंपिंग जी की है। तो इंशाल्लाह नैक्सट जो सुबह उसमें व्लॉग मिलसी इन्होंने अस घुमा फिरांगे और भी व्लॉग अस बनाएंगे उसकी भी लाजमी जाए आवाज़ करे। बाकी मिलने सो अच्छी तो इंटरेस्टिंग वीडियो अल्लाह सोने वाला है।